میرے عزیز امتوں، السلام علیکم. میرا نام عمر ہے اور آج میرے ساتھ کامران موجود ہیں. کیسے ہیں کامران؟ ٹھیک ٹھاک. کامران کے پاس ہے یہ 2018 ماڈل کی ٹویوٹا کرولا جی ایل آئی اسپیشل ایڈیشن. اب یہ جو اسپیشل ایڈیشن یہی والی گاڑی ہے، اس کا ہم لوگوں نے کچھ عرصہ پہلے ریویو بھی کیا تھا، اگر آپ دیکھنا چاہیں تو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. میں نے کامران سے کہا کہ آج کامران اگر ہمارے ساتھ اپنا اس گاڑی کا اونرشپ ایکسپیرئنس شیئر کریں تو ایک مزے کا سین ہو جائے گا. تو کامران، سب سے پہلا جو ہمارا سوال ہوتا ہے، واٹ ڈز دس کار مین ٹو یو؟ یہ گاڑی آپ کے لیے کیا ہے؟ اگر اس گاڑی کو ایک لفظ میں ایکسپلین کرنا ہو تو وہ کون سا لفظ چنیں گے آپ اس گاڑی کے لیے؟ اس کو ٹائمنگ میں کہوں کنوینئنس آپ کہہ سکتے ہیں. اس کو صحیح ہے، بیسیکلی کورز موسٹ آف دی ایریاز. ٹھیک ہے، کنوینئنٹ گاڑی ہے. ٹھیک ہے. اور جب آپ یہ گاڑی خرید رہے تھے تو جو آپ کا وائٹ کلر کی گاڑی ہے، کلر کتنا امپورٹنٹ تھا؟ مطلب آپ نے کلر ڈھونڈ رہے تھے یا کوئی جو کلر اویلیبل تھا وہ لے لیا؟ کیا سین تھا کلر کا وائٹ؟ ڈیفینیٹلی شروع سے جب سے کرولا لانچ ہوئی، ایک وائٹ، ایک سپر وائٹ اس میں گرینڈ کے اندر آتا تھا، بالکل تو نظر تو میری اسی ٹائم سے تھی، 2014-15 سے. ٹھیک ہے. اگر گرینڈ کا بجٹ یو نو کہ دیٹس سم تھنگ، کہ اس کو بنانے میں کافی ٹائم لگا مجھے، تو ٹائم کیا لگا اس میں، بجٹ ہی آؤٹ آف بجٹ تھی. ٹھیک ہے. یہ تو جیسے انہوں نے لانچ کیا سپر وائٹ اس میں اسپیشل ایڈیشن میں، تو آئی تھنک 2018 کے فیب میں انہوں نے لانچ کیا ہے، تو مارچ میں میں نے بک کروا دی تھی. صحیح ہے. کلر واز دا موسٹ، کلر کی پریفرنس زیادہ تھی. ٹھیک ہے. اور کتنا عرصہ ہو گیا گاڑی لیے ہوئے آپ کو؟ اس کو اٹس آلموسٹ لائک 10 مہینے ہو رہے ہیں. 10 مہینے تو مطلب برانڈ نیو لی تھی، شو روم سے بک کرا کے آپ نے لی تھی. ٹھیک ہے. اور جس وقت آپ نے 10 مہینے پہلے گاڑی لی تھی، اس وقت اس کی کیا پرائز تھی؟ جب میں نے بک کرا 20,64,000. 20,64,000 یہ کراچی والوں کے لیے، وہ فریٹ وغیرہ سارا. بالکل بالکل بالکل. اور ابھی اس گاڑی کی کیا پرائس ہے؟ ابھی تو انہوں نے یہ اسپیشل ایڈیشن جو ہے اس کو بند کر دیا. اچھا. ویسے جو جی ایل آئی آٹومیٹک ہے، اس کی جی ایل آئی آٹومیٹک سے تھوڑے 1,000 ہی زیادہ تھے اس ٹائم، یہ مینوئل تھا، مگر سپر وائٹ اور سائڈ اسکرٹس اور ایڈیشنل پرکس کی وجہ سے اس کی پرائز زیادہ تھی. اور ابھی اگر ہوتی تو اٹ وڈ ہیو بین سم ویئر اراؤنڈ 25 لاکھ تو ہونی تھی، 24 لاکھ کے قریب تو وہ جا رہی ہے آپ کی جی ایل آئی آٹومیٹک آٹو جو 24-45 کی ہے. اس میں ایسا کیا ہے جو کہ نارمل جی ایل آئی میں نہیں ملتا اور آپ کو اسپیشل ایڈیشن میں ملتا ہے؟ اس میں ایک تو دا کلر، دا پریفرڈ ون، دیٹ واز ون آپشن. اور آپ کو اسپیشل ایڈیشن میں انہوں نے سائڈ اسکرٹس دے دیے. ٹھیک ہے. دے لک جنرس، ویری نائس. اور پیچھے اس کے وہ ٹرے دے دیا، ایک کارگو ٹرے. جی ہاں، کارگو ٹرے دے دیا اس میں. ٹھیک ہے. اینڈ ریسٹ وہی ہیں سارے، جی ایل آئی والے جو آپشنز ہیں سارے وہی ہیں. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو جب آپ گاڑی ڈھونڈ رہے تھے، مطلب آپ نے فائنلی یہ گاڑی خریدی، تو آپ جب ڈھونڈ رہے تھے تو کیا دیکھ رہے تھے کہ کس قسم کی گاڑی چاہیے جو، اور کیا پریفرنسز تھی، کیا ریکوائرمنٹس تھیں جب آپ نے جا کے یہ گاڑی پھر خریدی؟ نہیں، اس سے پہلے میرے پاس ایک دوسری 2007 کی کرولا اور کلٹس بھی تھی اس ٹائم. ٹھیک ہے. کلٹس واز فرسٹ لاپ، جس کو آپ کہہ دو، 2006 سے میں نے رکھی تھی. ٹھیک ہے. اس کو میں نے مس، اٹ واز پریفرنس کہ میں اگر تھوڑی بڑی گاڑی لوں گا تو ڈیفینیٹلی شوڈ بی سپر وائٹ اور کرولا لوں گا. ٹھیک ہے. جی ایل آئی اینڈ مس کے ویٹ لکس بگ ایز ویل، تو زیادہ ایز کمپیئر ٹو دا ریگولر جی ایل آئیز یہ زیادہ خوبصورت لگتی. صحیح ہے. ٹھیک ہے. تو ابھی جیسا ہم نے بتایا کلٹس اور 2007 کی کرولا رہ چاہیے، تو اس کے علاوہ یہی دو گاڑیاں آپ کے پاس، اور بھی کوئی گاڑیاں ہیں ابھی آپ کے پاس؟ گاڑیاں کیا ہیں اور کیا سین ہے؟ نہیں، میری اپنی گاڑی تو، ویسے تو میرے بھائی کے پاس بھی ہیں، ان کے پاس اور بھی ایک دو گاڑیاں ہیں، مگر یہ کہ جو میری اپنی گاڑیاں رہیں، یہ کلٹس 2007 کی کرولا اور یہ والی. ٹھیک ہے. اور اس وقت آپ کی پرائمری گاڑی یہی ہے، ڈیلی رننگ میں یہی گاڑی استعمال کرتے ہیں؟ ڈیلی رن میں میں ابھی بھی اپنی 2007 کی کرولا گاڑی چلاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ گاڑی کتنا فریکوئنٹلی چلاتے ہیں، اور کیا مطلب کبھی ہفتے میں ایک بار، مہینے میں ایک بار، کتنا فریکوئنٹ اس گاڑی کو چلا رہے ہیں؟ اس کو ٹوائس اے ویک، ہفتے دو ہفتے میں کبھی ایک بار میں کر لیتا ہوں. ہفتے دو ہفتے جب لی تھی اس ٹائم میں نے زیادہ یوز کیے، کافی یوز کیے، میرے بھائیوں نے، دوستوں نے، سب نے یوز کیے، کہ اس کے بعد سے نہیں، جب بعد میں پھر وہ 2007 کی بھی کرولا ہے فریکوینٹلی وہ مارکیٹ ایریاز ادھر ادھر گھومنے کے لیے وہ کافی. صحیح ہے. اور اس گاڑی کی فیول ایوریج کیا ہے تقریباً؟ میں نے ابھی تک میجر نہیں کی، مگر مجھے اتنا پتا کہ 11-12 ہے. 11-12 ہے.
ठीक है, और आप इसमें नॉर्मल फ्यूल डालते हो, हाई ऑक्टेन डालते हो? मिक्स्ड अप, जैसे कि अभी मैं के आधा वो कर लेता हूँ हाई ऑक्टेन और आधा जो है रेगुलर। ठीक है, तो जो मेंटेनेंस है उसके लिए डीलरशिप जाती है गाड़ी के नॉर्मल रेगुलर मेंटेनेंस नॉर्मल मैकेनिक से करा लेते हैं? जाती तो उधर डीलरशिप पे जाती है। ठीक है, मेरी 2007 वाली जो करोला वो भी टोयोटा सेंट्रल पे जाती है। ठीक है, तो आई गेट अ पीस ऑफ माइंड, जाते हैं थोड़े से पैसे हजार दो हजार जाते ही है, जाने तो वो खैर एटलीस्ट यू गेट अ पीस ऑफ माइंड, और ऊपर से गाड़ी मेरी साफ सूफ करके दे लिफ्ट इट प्रॉपरली। देसी मैकेनिक पता है एक टायर उठा लिया ऑयल चेंज हो गया, तो द पीपल हु अंडरस्टैंड दीज काइंड ऑफ थिंग्स, मेरी गाड़ी को इधर उधर से खींचोगे तो प्रॉपरली उसको लिफ्ट करके, एंड यू नो मतलब आप तो मुझसे ज़्यादा शौकीन हो, क्योंकि गाड़ी को टेढ़ा करके तुमने उसका देखो तो उसके शेसी और सारे के ऊपर तुम जोर उल्टे सीधे जोर डाल रहे हो। किसी मैकेनिक के पास जाओ तो वो तो एक साइड पे उसने जैक लगाया गाड़ी को उठाया और उसके ऊपर ही उसने ऑयल चेंज वहाँ से उसका प्रोसेस शुरू कर दिया। तो डेफिनेटली आई थिंक दैट्स नॉट अ प्रॉपर वे टू लिफ्ट द कार। ठीक है, तो मैं इसे यही प्रेफर करूँगा कि ओतर जिले जाए, और मैं तो यूजुअली तो टोयोटा सेंट्रल में भी सारे जानने वाले, तो मैं खुद जब ऑयल चेंज हो रहा तो मैं खुद भी वहाँ ही होता हूँ। तो इसका कितना फ्रीक्वेंटली कराते हैं ऑयल चेंज, उसका क्या खर्चा आता है डीलरशिप पे जब जाती है ऑयल सर्विस, ऑयल फिल्टर वेल्ड में तो सारा कुछ जैसे होता है? तो ऑयल के लिए टैगलॉन वाइट कलर की बोतल टोयोटा की, टैगलॉन क्या है हाँ, तो वो कितना फ्रीक्वेंट मतलब कराते हैं, कितने किलोमीटर? 5000 रुपए ही होती है। ठीक है, और उसका क्या कॉस्ट आती है 5000 रुपए सी सर्विस मेंटेनेंस के? 300 या 4800 समथिंग विद इन 5000। 5000 रुपए देने वगैरह देते। ठीक है, और एनुअल टोकन इसका क्या है इस वक्त? इस वक्त जो है 1750 की वजह से। ठीक है, और आपका क्या कहते हैं जो करोला है तो पार्ट्स वगैरह तो सारे इजीली अवेलेबल हैं, पार्ट्स की कॉस्ट जो है क्या आपको मतलब लगता है कि महंगे पार्ट्स हैं, सस्ते पार्ट्स हैं, नॉर्मल पार्ट्स हैं, क्या कहानी है? पार्ट्स अगर देखो अवेलेबिलिटी है, सब कुछ है। मैंने कई दफ़ा अपने दोस्तों को इधर भी देखा, टोयोटा सेंटर पर मैंने प्राइस लिस्ट भी देखी है इसकी। अब ये ना समझो कि टोयोटा के पार्ट्स सस्ते हैं, इसकी जो आई थिंक इसकी हेडलाइट खुदा ना करे किसी की गाड़ी की डैमेज हो जाए तो इट विल कॉस्ट 55,000 ऐसे तो उसकी एक प्राइस है एक। ठीक है, ठीक है, अगर वो ग्रैंड की होगी तो वो तो फिर आप चले जाओ वो लाख रुपए के करीब से ऊपर, वो लाख से ऊपर निकल जाती है। तो द पार्ट्स आर नॉट दैट सस्ते नहीं है, तो सस्ता नहीं है भाई। ठीक है, ये बस ऐसे बस लोगों की ये हाई पिक बनी। इस गाड़ी का आपके लिए फेवरेट फीचर क्या है, जो आपको सबसे ज्यादा इस गाड़ी में क्या चीज पसंद है? इसमें पहले मैंने बोला द कलर, आई प्रेफर दैट, साइड स्कर्ट्स मुझे इसके बड़े अच्छे लगते हैं, दैट्स द, और द कंफर्ट ड्राइव वाकई बहुत अच्छी है। सही, इसको कंपेयर करता हूं मैं जो मैंने अभी तक चलाई है कल्टस और दूसरी करोला जो पहले की, और केबिन नॉइस काफी कम है, बहुत कम है। ठीक है, आप जिनको टोयोटा का एक्सपीरियंस है पर्टिकुलरली द 1300 सीसी वो आपको सही बताएं कि केबिन नॉइस वेरी लेस। ठीक है, एज कंपेयर्ड टू द प्रीवियस वन। तो इस और एक कोई ऐसी चीज जो इस गाड़ी की आपको ना पसंद हो वो क्या होगी? मुझे इसके वो विंडोज लॉक करने का, ये जो विंडोज ऊपर नीचे होने वाला ये स्विच तो मैंने आज तक कभी यूज ही नहीं किया। तो ये आपको मतलब आपके हिसाब से ऐसे ही है? ठीक है, और इसके ये साइड स्कर्ट्स वगैरह डल गए तो इसमें आपको ग्राउंड क्लीयरेंस के अंदर कोई इशू आता है या सही है आपके हिसाब से? सी ग्राउंड नहीं है, चार बंदे बैठे हो तो मुझे चार के तीन के ऊपर भी कभी कभी ऐसा कोई बम्प आ जाता है तो मुझे बड़ा मेजरमेंट करके उसको निकालना पड़ता है। ठीक है, और पार्किंग फ्रेंडलीनेस इस गाड़ी की कितनी है, मतलब अगर आप बोलो कि यार ये गाड़ी जो है अब इसी लीक की दूसरी गाड़ियों के साथ आप जब खड़ी करते हो तो ये एक डर हो कि यार गाड़ी खुदा ना खासा चोरी ना हो जाए या वापस हो तो गाड़ी के अंदर से कोई सामान ना निकला हुआ, वो वाला पीस ऑफ माइंड इसके अंदर कितना है? और दूसरा जगह कित में पार्क करना निकालना, मतलब विजिबिलिटी वाइज आपके हिसाब से कितनी अच्छी है? विजिबिलिटी कोई इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है इसकी। ठीक है, मैं जो कंपेयर करूँ मैं क्योंकि कल्टस मैंने ज़्यादा यूज़ की, दूसरी वाली भी करोला यूज़ की, मुझे इसकी विजिबिलिटी तो नहीं पसंद इतनी आई, और वैसे जो होता है आपका कि ये मुझे पार्किंग के ऊपर मुझे यही नई गाड़ी है तो मुझे यही डर होता है कि स्क्रैचेज और इसका ज़्यादा होता है। ठीक है, और उसका तो कोई इतना अल्लाह का शुक्र है। ठीक है, अच्छा अगर इस गाड़ी का कोई एक फीचर चेंज कर सकते कि यार इसमें से ये चीज़ ना होती इसी जगह पे ये चीज़ होती तो ये गाड़ी आपके लिए ज़्यादा अच्छी हो जाती, तो वो फीचर क्या होता?
मैं अभी मैंने बताया कि वो विंडोज ऊपर हाँ वो लॉक लॉक ना होता वो ले लो मुझसे और मुझे रिट्रैक्टेबल दे दो रिट्रैक्टेबल दो मेरे दे दे मतलब लॉजिक लॉजिकल रिक्वायरमेंट है रिट्रैक्टेबल बिल्कुल होनी चाहिए अच्छा तो अभी आप अगर वापस जा सकते जो पिछले साल जब आप गाड़ी खरीद रहे थे वही सिनेरियो था कि मतलब इतने की गाड़ियां हैं जो प्राइस मतलब पिछले साल के अगर आप टाइम में वापस जा सकते और अपना फैसले को दोबारा ले सकते हो क्या वापस यही गाड़ी लेते हैं या कोई दूसरी गाड़ी लेते मैं उसमें फिर जाके पीछे जाता होपफुली मैं ग्रैंड पे शिफ्ट हो जाता ग्रैंड पे शिफ्ट हो जाता क्यों उसमें इसमें आपको क्या चीज़ लगती है कि यार ये चीज़ इसकी वजह से मैं ग्रैंड ले तो ज़्यादा अच्छी होती है ऐसा क्या है ग्रैंड में कि जो पावर क्योंकि मेरे पास 2007 की भी करोला है वो भी सेम इंजन सारा वही है वही है इंजन के तो एक तो वो पावर का लैग ठीक है मतलब वो वाली गाड़ी बेहतर पावर फील होती है इसके मुकाबले में वो वाली गाड़ी मुझे बहुत पावरफुल फील होती है क्योंकि इसका वेट ज्यादा है तो ये अंडर पावर्ड बहुत ज्यादा है ठीक है अब 19-20 का फर्क है 19-20 है कि 15-20 का आप 18-20 का कर लो 18-20 इतना ज्यादा भी नहीं है ठीक है मगर एक जो सर्टन जो होता है ना एरियाज में जब चार बंदे बैठे हो मेरी वो वाली गाड़ी मुझे एसी लगाओ ना लगाओ वो एक जैसी चलती है सही है ये गाड़ी का व्हेन देयर 4 टू 5 पीपल दे इट डस शोस यू अप ठीक है तो अंडर पावर्ड है ठीक है तो ऑन द स्केल ऑफ 1 to 10 ये गाड़ी आपके हिसाब से कितनी कंफर्टेबल है इसको अपनी कैपेबिलिटीज के लिहाज से मैं तो इसको 9 out of 10 9 और वो एक नंबर कहाँ मिस हो रहा है कंफर्ट का एक नंबर कंफर्ट का वही पावर पावर के अंदर ठीक है और प्रैक्टिकलिटी में अगर आप आ जाओ 1 to 10 के दरमियान में तो कितनी प्रैक्टिकल है गाड़ी प्रैक्टिकल में 10 on 10 है 10 on 10 है ठीक है ठीक है तो आपके अलावा ये गाड़ी कितने लोग इस्तेमाल करते हैं और जो लोग आपके अलावा ये गाड़ी इस्तेमाल करते हैं उनका इस गाड़ी के बारे में क्या कहना है नई गाड़ी है अभी मेरे घर वाले यूज करते हैं चार भाई हैं तो मुझसे ज्यादा मेरे भाई यूज करते हैं मैं किसी को मना भी नहीं है and I like the fact the people mere friends and mere family wale koi bhi gaadi use karte hain and they are using my car it gives you a happiness theek hai agar cheez liye to istemal ho rahi hai to mere se maine bhi itni ki nahi chalai hogi jitni mere family members ne chalai hogi to unko gaadi pasand hai ha ha sabko pata theek hai aur abhi agle ek saal mein se koi bechne ka irada hai aur agar bechenge to is bech ke kya lenge isko bhi waise mera koi plan to nahi hai for next 2 years ठीक है मार्केट में प्राइजेस और वो सारी चीजें जैसे करंटली चल रही हैं वो तो आपको पता है जिस दौर में मैंने ली हुई है इट्स वर्थ इट वो कहते हैं कि अभी तक तो बड़ा सही जा रहा है और वैसे भी अगले 4-5 साल तक तो नहीं मैं बेचूंगा ठीक है कंफर्टेबल है सारे तो अभी कोई बच्चे पसंद करते हैं मेरे बहन भाई सारे पसंद करते हैं दोस्त भी बड़े पसंद करते हैं ठीक है तो एटलीस्ट फॉर अनदर 3-4 years इट्स ऑल गुड टू गो अच्छा अभी एक चीज आजकल जो है दुनिया ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन पे शिफ्ट हो रही है आहिस्ता आहिस्ता हर कोई ऑटोमेटिक गाड़ी प्रेफर करता है आप वो ऐसा लगता है कि यार ये मैनुअल लेके शायद गलत किया ऑटो ले लेता तो कंफर्ट ज़्यादा होता उस गाड़ी के वो चलाने वलाने में एक वो कन्वीनियंस आ जाती दो अंडर पावर वो गाड़ी ज़्यादा होती मैनुअल के मुकाबले में लेकिन ऐसा फील होता है कि ऑटो ले रहे हैं मैनुअल आपके लिए आप कहते हो कि नहीं यार मैनुअल भी ठीक है नहीं अभी मैं सोचता हूँ कभी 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 लूंगा तो ऑटोमेटिक में फिर ग्रैंड ही लूंगा ऑटोमेटिक द पावरफुल और उसकी इकोनॉमी सेम ही आ जाती है इधर बिल्कुल और आई विल डेफिनेटली नेक्स्ट कभी इसको मैंने चेंज किया ना तो ऑटो पे जाएंगे हाँ जो भी करोला की टॉप ऑफ द लाइन होगी आई डेफिनेटली लुक मेरी नजर उतर ही होगी सही है अच्छा अब यहाँ पे हमारे सवाल हो जाते हैं खत्म अगर आप अब अपनी गाड़ी के बारे में कुछ हमारे व्यूअर्स के साथ शेयर करना चाहें तो हम आपको फ्लोर देते हैं आप अपनी गाड़ी के बारे में कुछ भी शेयर करना चाहें आप शेयर कर सकते हैं डेफिनेटली दैट्स समथिंग फॉर द व्यूअर्स आई विल से फॉर द ग्रोइंग अप पीपल आई विल से इट इज अ नाइस कार ठीक है वो बड़ी भी है मींस इट कवर्स ऑल द एरियाज ठीक है और मैं चाहूंगा अगर कन्वीनिएंट भी है ऊपर से रफ टेरेन सारी टेरेन को पूरा कर जाती है बिल्कुल और आपको बाकी कोई इतना वो काम भी नहीं निकालती जो टू बी ऑनेस्ट नई गाड़ी है वैसे भी 3-4 साल उन्हें कोई काम नहीं निकालना बिल्कुल और एयर कंडीशनिंग इज गुड पावर पे थोड़ा सा है मगर वो इतना हर टाइम तो 4-5 बंदे नहीं बैठे होते एक या दो ही लोग होते हैं तो उसमें इट
इट्स ऑल गुड, एयर कंडीशनिंग इज गुड, फ्यूल इकोनॉमी इज गुड, द लुक्स आर गुड. अभी जो फेसलिफ्ट वाली करोला, मैं कहता हूँ कि एज कम्पेयर टू ऑल द यूनिट्स लोकली जितनी भी बन रही हैं, द लुक्स आर वेरी ब्रिलियंट. तो अच्छी लगती है. अभी तक कितनी चला चुके हैं गाड़ी खैर से? ठीक है. तो व्यूअर्स, ये था कामरान का ओनरशिप एक्सपीरियंस 2018 GLi स्पेशल एडिशन, जो कि मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ही आती थी. आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा. अपना और अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा. अगली दफ़ा तक के लिए अल्लाह हाफिज़.